نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي خلقكم من نفس واحدة يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منهم يا أيها الذين آمنوا وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي تمام قسم کی حمد و ثنا تعریف تکبیر تمجید تسبیح اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے لیے ہے وہ اللہ الذی ہوا خالقنا و رازقنا مالکنا و حاکمنا ولینا نصیرنا مقصودنا مطلوبنا محمودنا معبودنا و مدعونا درود و سلام پیارے پیغمبر محمد ابن عبداللہ العربی القریشی الحاشمی الذي هو احسن الخلق واجمل الخلق واكمل الخلق واشرف الخلق وانور الخلق وارفع الخلق واعظم الخلق واحسن الخلق صلى الله عليه وسلم کی ذات گرامی پر اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام محدثین مفسرین اصولیین معلمین اصولیین علماء فقہا دعات جو دنیا سے چلے گئے اور جو دنیا میں قائم و دائم ہیں انہیں اپنے حفظ و امان میں رکھیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید والبرہان العظیم لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ اے انسان اگر تیرے اوپر احسانوں میں سے سب سے بڑا احسان ہم نے کیا ہے احسانوں میں سے سب سے عظیم ترین احسان اگر تجھ پہ کیا ہے منا لام اور قد قسم کے محل میں ہوتا ہے ہم قسمن کہتے ہیں اگر تجھ پر کوئی احسان ہم نے کیا ہے ہم قسمن کہتے ہیں کہ اگر تجھ پر ہم نے کوئی احسان کیا ہے اگرچہ فبی اللہ ربکما تکذبان کھڑی ہے اپنے محل میں لیکن اگر ہم نے تجھ پر کوئی احسان کیا ہے تو وہ یہ ہے کہ ہم نے تجھے تیری عقل کے حوالے نہیں کیا ہم نے تجھے تیری سوچ کے حوالے نہیں کیا ہم نے تجھے تیرے تجربات کے حوالے نہیں کیا ہم نے تجھے تیرے شعور کے حوالے نہیں کیا اور ہم نے تجھے تیرے نفس کے حوالے نہیں کیا ہم نے تجھے تیری زندگی میں حق کے رستے کو ڈھونڈنے کے لیے
बासफ़ीहिम रसूलम मिन अन्फुसिहिम अम्बिया भेजे हैं। हमने नबुवत के सिलसिले को वजूद दिया, हमने इस हस्ती पे उस सिलसिले को उसकी इब्तिदा की जिससे हमने बताया कि ये दुनिया, ये जिंदगी क्या है, ये दुनिया क्या है और तू क्या है और मैं कौन हूं। ये तुझे तेरी अकल के सपोर्ट नहीं किया कि तू खुद ढूंढ ले, तू अपनी अपनी हिसाब किताब और रियाजी इस्तेमाल कर ले, अपनी तरकीब और तदबीरें कर ले जानने के लिए कि क्या है ये जिंदगी और क्यों है ये जिंदगी। हमने नबियों के सिलसिले को इब्तिदा की तेरे लिए और वो नबी अलैहिस्सलाम अलैहिम अजमाइन क्या करते थे, वो बातें हैं आज, बहुत बातें हैं आज, बहुत फिक्रें हैं इस फितने के दौर में कि नबवी मनहज ये है, नबवी मनहज ये है, नबवी मनहज ये है। कुरान देता है नबियों के मिशन की मनहज, ये असल बुनियाद। यतलू अलैहिम आयातिही, उन सब नबियों ने अपने दौर के अंदर अल्लाह के कलाम की तलावत की है। दूसरा वयुज़क्कीहिम, नफ्स का तस्किया कराया उन अंबिया ने। वयुअल्लिमुहुमुल किताबा, इल्म की मसनदें कायम की उन्होंने, तालीम के अदवार शुरू किए उन्होंने, इल्म पढ़ाया उन्होंने। वल हिक्मा, और अपने इल्म को इस्तेमाल करने की ताकत और फन सिखाया है कि इस इल्म को किस तरह बांट रहे हैं लोगों में। नबुवत का असल मिशन लोगों का तस्किया है, सबसे पहले कौमों के अंदर की बीमारियों को साफ किया उन्होंने आके। अमराजुल कुलूब और अवहानुल कुलूब जो हैं, उनके दिलों के ऊपर उन्होंने इल्म की रोशनियां डाली हैं। ताल्लुक कायम कराया है जो गैरुल्लाह के नाम पे कायम किया गया है सदियों से। जब कौमों ने अल्लाह से ताल्लुक को छोड़ के किसी गैर को अपनाया है, उस वक्त लाजिम था इस जमीन पर कि अल्लाह अपना एक बंदा भेजता और वो आके उस ताल्लुक को तोड़ता जो मखलूक के साथ कायम किया हुआ इंसान ने, और वो उस ताल्लुक को अल्लाह के साथ फिर जोड़ता। वो उनकी नफ्सियात पर दिन रात काम करता, वो पत्थर खाता, इनके जुल्म सतम सहता, कौम की बदमाशियां तकब्बुर इनाद के सामने तौहीद का दिया जलाता और उस वहदानियत को कायम कराता, उनके दिलों को आसमानों पर लेके जाता और कौम फिर गुमराहियों पे चली जाती और फिर अल्लाह एक नबी भेजता। लकत अरसलना इला कौम ही, लकत अरसलना नूहन इला कौम ही, हमने नूह को भेजा उसकी कौम की तरफ। व इला समूदा अखाहुम सालेह, व इला आदिन अखाहुम हूदन, व इला मदियना मदियना अखाहुम शुएबन। हर बस्ती हर करिये के ऊपर अल्लाह के एम्बेसडर्स, अल्लाह के पैगंबरों ने दिल और आसमान के ताल्लुक को कायम करने की कोशिश की है और हर बीच के वसीले को काटा है, हर बीच में जितने भी इंटरमीडिएट्स हैं उसको काटा है, डायरेक्ट अल्लाह के साथ ताल्लुक जोड़ा है। और जब अंबिया इस दुनिया से जाते वो ताल्लुक फिर टूट जाता और लोग अपनी दुकानें चमकाने के लिए आ जाते, क्योंकि अल्लाह में नक्श तो पैदा किया नहीं जा सकता था। सुभानहु व तआला अम्मा यसिफून व सुभानहु व तआला अम्मा युशरिकून, पाक और बुलंद है वो अल्लाह के उसके साथ ऐसी सिफत जोड़ी जाए जो मखलूक की सिफत हो। लैसा कमिस्लिही शयून, अल्लाह की मिसल मखलूक में नहीं हो सकती, अल्लाह इंसानों की तरह मखलूक की तरह नहीं है। तो अल्लाह में नक्श तो पैदा कर नहीं सकते थे, ये अल्लाह को जमीन पर ला नहीं सकते थे, तो इन्होंने जमीन वाले को आसमान तक पहुंचाने की कोशिश की। इन्होंने शिर्क के वो बाप कायम किए, अपनी सरदारियां, अपनी हुकूमतें, अपनी पीरी और अपनी 2 रुपए की बनाने के लिए इन्होंने मखलूक को वो दर्जा दे दिया जो इंसान का नहीं, जो जो
इंसान और इस मखलूक का था नहीं, क्योंकि इससे मंजन बिकता है। डर के ऊपर खड़ी होती है ये फैक्ट्री शिर्क की, डर पे शिर्क की फैक्ट्री खड़ी होती है। बातिल मा फौकल फितरत उम्मीदों पर खड़ी होती है फैक्ट्री शिर्क की, अजाबों से बचने के लिए फैक्ट्री खड़ी होती है शिर्क की, और गारंटी पे खड़ी होती है फैक्ट्री शिर्क की। और वो गारंटी अनदेखे अल्लाह, अनदेखी जन्नत, अनदेखे फरिश्ते और अनदेखी आखिरत के साथ चलने का सबर इंसान कर ना सका। उसको एक आंखों से देखने वाला खुदा चाहिए था, वो सबर नहीं कर सका जो अल्लाह ने कहा था मैं दिखाऊंगा कि क्यामत की सुबह तक इन्ना इबादी लैसा लका लहिम सुल्तान, एक कौम को तू कभी गुमराह नहीं कर सकेगा, एक कौम को तू कभी कायल नहीं कर सकेगा। उस दिन ये कायनात लपेट दूंगा मैं जिस दिन मुवाहिदों की जमात खत्म हो गई इस दुनिया से। एक हमेशा रहेगी जो तेरे तेज हवाओं तूफानों के अंधेरों के अंदर भी तौहीद का जला तौहीद का दिया जलाती रहेगी। तू नहीं उनको आगे पीछे से नुकसान दे सकता, इल्ला कलीला, थोड़े ही होंगे वो, और अगर एक भी हुआ तो कानत उम्मत वाहिदा। ये हमारा चैलेंज है तुझे इबलीस, वो अकेला एक उम्मत पर भारी होगा पूरा। इतनी कीमत है एक तौहीद वाले की, इतनी कीमत है एक तौहीद वाले की। तो अल्लाह को तो ला नहीं सकते थे इंसान के मियार के ऊपर, खुद अल्लाह बन नहीं सकते थे, तो उन्हें सहारा लेना पड़ गया अपने इलाके के, अपनी अपने इलाके के नेक लोगों का, सौले लोगों का, मुत्तकी परहेजगार खिदमत गुजार लोगों का। उनकी शान में कुछ कसीदे बढ़ाए गए, बढ़ाए गए, बढ़ाए गए, और इतना बढ़ाया गया कि इंसान का उनसे ताल्लुक कायम किया गया, फिर उससे ताल्लुक कायम किया गया। यह है वारदात का अंदाज और तरीका सदियों से। अंदाज वारदात अल्लाह की तौहीद के ऊपर जो है, हक़ुल्लाह अला लिबाद जो है, उसका तरीका यह था कि पहले बढ़ाया जाए, बढ़ाया जाए, बढ़ाया जाए, गुफ्तगू में, तबसरों में, कसीदों में बढ़ाया जाए एक इंसान, और वो बढ़ाते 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 अदब की दलील को क्रॉस करके फिर वो उबूदियत की डोमेन क्लेम करते हैं। बढ़ाते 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 मखलूक से इला बनता है वो, और ये हर सदी में किया है लोगों ने। ये इंसान को जमीन पे आए हुए कुछ सौ हजार साल नहीं हुए कि नूह अलैहिस्सलाम की कौम के अंदर चार लोग, पांच लोग थे, वत, स्वा, यऊज, यऊज, नसर। इन पांचों को लेके इसी शैतान ने, इबलीस ने आके 600-700 सालों के अंदर एक प्लान बनाया, और उस प्लान के तहत इमाम बुखारी कहते हैं वलम्मा योबाद, इबादत नहीं कराता था वो शुरू में, हल्की हल्की टिच टुच टिच टुच, हल्की हल्की टिच टुच फेंकता था वो, कि देखो ये तुम्हारे नेक लोग हैं, ये तुम्हारे सौले लोग हैं, वक्त लगाया इन्होंने तुम्हारी बस्तियों में, भूल जाओगे ये कहां उठते बैठते थे, पत्थर नसब करो यहां पर। फिर 100 साल बाद आता, फिर कहता है यहां पर ये पत्थर भी हट जाएंगे, पक्की कर दो कुछ चीजों को। फिर कब्रें पक्की करने का सिलसिला शुरू कराया इसने। फिर जब वो भी 100 साल गुजर गए, फिर आके कहता है कि भजन ऐथे रखने की वजह है ना, तुसी इन्हां दी तस्वीर बना दो। ए तमासील दा सिलसिला शुरू हो गया तस्वीर बनाने का। लेकिन इमाम बुखारी रहमतुल्लाह कहते ने सही, अपनी सही जामिया के अंदर इबादत का सिलसिला नहीं शुरू कराया उन्हें। फिर 100 साल बाद आया, फिर आगे कहता है इतने दूर कितने आओगे तुसी, शहर के विशकार चौक के अंदर इन्हों की तस्वीर ला दो। फिर आके 100 साल बाद कहना है जो वलम्मा ताला अलैहिम अल-अमद, और जब वक्त गुजरते गए फकसत कुलूबुहुम, और दिल से ताल्लुक टूटता गया, जैसे वक्त गुजरता गया फकसत कुलूबुहुम, उन्होंने दिल पत्थर हो गए, इल्म खत्म हो गया, उलमा की कदर खत्म हो गई उस माशरे के अंदर, अहले इल्म का जवाल आ गया और जहालत छा गई। तो उसने कहा इन्हां दे छोटे छोटे ना बुत बना लो तुसी। फिर उन्हें बुतां दे नाल कहिंदा इन्हां नूं पानी दे अंदर घोल के पी जाओ। तबर्रुक दा शिरक सब तो पहले नूह अलैहिस्सलाम दी कौम ने शुरू किया।
फिर कहना इन्हों चटो, फिर सजदिया फिर मन का सजदा, फिर जुबान का सजदा, तो फिर जिसम का सजदा। तो फिर उन्हें कहा चल भाई समान चुकते जा किसी और बस्ती चलिए, इतने काम हो गया पूरा। फिर अल्लाह ने अपना मुजाहिद उतारा जमीन दे उत्ते, जा जाके इन्हों दावत दे, इन्हों नफ्स का तस्किया कर के ला तक्षव अन्नास वक्षव नहीं, लोगों से मत डर। अल्लाह कहता है मुझसे डर। ला तस्जुदु लिश्शम्सि वला लिल्कमर, सूरज और चांद को सजदे मत कर। वस्जुद लिल्लाह अल्लज़ी खलक़हुन, उस अल्लाह के आगे झुक जिसने इनको तखलीक किया है। वलकद बअसना फी कुल्ली उम्मतिन रसूला, असी हर बस्ती दे अंदर अपना अपना एम्बेसडर अपना नबी भेजा है। दो काम दावत देंदा रहा सारी जिंदगी, अनेबुदुल्लाह वजतनिबु तागूत, अल्लाह की इबादत कर। ते अल्लाह के मुकाबले च जिन्ना भी तागूत है, इलमी अमली इज्तिमाई इनफरादी सियासी रियासी किसी भी किस्म का, ऐलान बरात कर, ऐलान जंग करो रे खिलाफ। लोगों को अल्लाह के नाल जोड़, नबियां का काम लोगों को अपने नाल अपनी इबादत कराना मकसूद नहीं होता, लोगों आजाद कर अल्लाह के नाल जोड़। इन्हों डर निकाल इनके सीनों में से, ये नौकरियों का डर, ये दौलत का डर, ये गुमनामी का डर, ये शरीके का डर, ये बरादरियों का डर, ये इंसानियत का डर कि वो क्या कहेंगे और ये क्या कहेगा और वो क्या कहेंगे और ये क्या कहेगा। बाहर निकाल इनको इस डर से, दलेर बना बहादुर बना इनको, तपती हुई रेत के ऊपर लेटने का जिगर पैदा कर इनमें। वो पत्थर रखता गया, वो आहद आहद कहता गया, उम्मीद दे इन टूटे हुए लोगों को जाके अल्लाह की कि ला तकना तुम इन रहमतिल्लाह, ना उम्मीद ना हो अगर जमीन से आसमान बेकुरा बिलर्दी खताया, अगर तू ने जमीन आसमान खताओं से भर दिया घबरा मत, तेरे रब की रहमत। ला आता ही तू का बेकुरा बिलर्दी मगफिरा, मैं जमीन आसमान मगफरत से भर दूंगा, शिरक ना करी मेरे नाल। ला तो शिरक बिल्लाही शैयन, शिरक ना करी बस मेरे नाल, मेरे नाल किसी दूजे। तू दो बाप नहीं बर्दाश्त कर सकता, तू दो खुदा किस तरह बर्दाश्त कर सकता है। तेरे को अगर सवाल किया जाए तेरे प्यो किन्ने है किन्ने, तू दो बाप नहीं बर्दाश्त कर सकता तो तू बंदूक कट लेंदा है। तू अल्लाह दी जमीन दे उत्ते बंटवारा कर देता इस उबूदियत ते उलूहियत ते, वो कोई गल नहीं, तेरी गैरत कित्थे कास चरण चली गई है। ना उम्मीदों को उम्मीद दी है, तौहीद उम्मीद देने का नाम है। घबरा नहीं, पूरी कौमें भी तेरे सामने खड़ी होंगी। सिर्फ एक कुन आना है आसमान से, इन्ना मामरु इज़ा अरादा शयअन यकुल लहु कुन। मैं पे दे तीन नुकत्यां नूं से दे तीन नुकते बना दांगा इन्हां दे उत्ते। मैं मछली दे पेट दे अंदर अगर अपना नबी बचा सकना, ते जेल दे अंदर अगर यूसुफ नूं बचा सकना, मैं इन्हां दे गलफड़ियां दे अंदर, इन्हां दे गलफड़ियां दे अंदर जाके इन्हां तेरा रोप पा दांगा। घबराने तौहीद नूं फड़ के रख। नबियां ने उम्मीद दित्ती, खौफ दित्ता, मगर पॉजिटिव खौफ दित्ता। ए दुनिया का खौफ नहीं दिता, अल्लाह का खौफ दिता। मोहब्बत दिती उन्होंने। वमिन अन्नास मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन, इंसानों के अंदरों तुसी नित बनाते हो अल्लाह दे, बंटवारा किया तुसी मेरे रब का। वमिन अन्नास मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाह, और जाओ इंटरनेट पे आज इस मुवाहिद का चैलेंज है पूरी दुनिया नू, तू भी कुरान ला मैं भी कुरान लाना, छड़ दे अरबी ग्रामर नू, छड़ दे फिका फुका नू, मैं मिंदून ला लाना, तू भी मिंदून ला ला क्या कुरान दे अंदर, सिर्फ मिंदून ला दे उत्ते गल होगी। खोल कुरान दे अंदर मिंदून ला कितनी दफा आया है, अल्लाह दे सिवा, अल्लाह दे सिवा, अल्लाह के सिवा। हजारा आयतों के अंदर अल्लाह ने कहा अल्लाह के सिवा, यह कम ना करी अल्लाह का सिवा। सिर्फ अल्लाह होंदा है और अल्लाह होंदा और कोई होर शय नहीं हो सकती।
अल्लाह अल्लाह फकत वल्लाह तल्ला ही अल्लाह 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 फकत सिर्फ अल्लाह होता है तल्ला ही बिल्ला ही वल्लाह ही सिर्फ अल्लाह होता है। ममिन नासी मैं यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन ओए तुसी अल्लाह दे नित बना दिते युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह जिस तरह उस पर मरने का हक था जिस तरह उसके लिए रोने का हक था जिस तरह उसके लिए तुझे मछली की तरह तड़पने का हक था जो उसके साथ दिल लगी थी जो उसके लिए जुमले थे वो युहिब्बू न तू इन्हों दे देते जड़ा तना मिट्टी दे अंदर है गए तना मिट्टी दे अंदर है गए या इस जमीन दे उते है गए या जिंदा है गए या मुर्दा है गए उस दे नाल मोहब्बत का हक तू इन्हों दे देता। नबिया ने उस मोहब्बत नू फिर रिवाइव किया नबिया ने तस्किया नफ्स कराया उन्होंने अदब कर एहतराम कर मोहब्बत भी कर ओ वाली मोहब्बत ना करी किसी और दे नाल। नबिया ने उन्होंने नफ्स के किबले नू चेंज किया तो वह कौम अल्लाह वाली कौम बन गई वो जहर दे प्याले पींदी हसते हसते तो जहर कम नहीं करता वो 300 दे नाल मैदान के अंदर उतरते हजार की जमात नू लर्जा पै गया उन्होंने कुस्तनतुनिया नू जाके हिला के रख दिता उन्होंने कश्तियां जला दित्ती स्पेन दे बाहर उन्होंने एक पैन की आवाज के उत्ते वीर बन के उन्होंने पूरा हिंद फता कर लिया एक आवाज थी सिर्फ उन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह के सिवा अल्लाह ते अल्लाह के सिवा कुछ है नहीं हो सकता असी तो कदमों च बह सकने हाँ सर नहीं रख सकते उत्थे असी तो अदब कर सकने हाँ सर नहीं दे सकते अपना ए कट ते सकता है चुक नहीं सकता मैं नबिया ने तस्किया कराया वो जिन वो जिन भूत की सी वो जिन ते पढ़न आंदे सी अल्लाह वाले को साडे शेख अब्दुर रहमान ज़िया हफिज़हुल्लाह की कुछ नहीं पढ़न आंदा उन्होंने को इंसाना तो हट के की मखलूक नहीं तफसीर पढ़न आंदी उलमा को डर गया अल्लाह दे बंदिया की हो गया तेनू कुरान है गया तेरे लौअन्नल कुराना ए कुरान लौअन्नल कुराना अगर मैं इस कुरान नू पहाड़ दे उत्ते नाजल कर देंदा पहाड़ दे उत्ते लराइता खाशियम मुतसद्दियम मिन खशियत अल्लाह वो डरदा कमदा ते फट जांदा अपने कलेजे दे अंदरों तू कुरान दे बाद किथे जा रहा मेरे वीर मेरे यार किथे जा रहा तू किथे किथे रुक कर लिया तू कितने जलील करा रहे अपने नफ्स नू कितने कितने जाके तू जलील करा रहे अपने आप नू कितने तेरी इज्जत नफ्स कितने हैगी है मरते मोमिन तू सरदारां दे थल्ले आ गया इन्हां वडेरां दे थल्ले आ गया तू हर चीज दे थल्ले आ चुके तू पैसा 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 ओए टिपकन दे इस पसीने नू अल्लाह दी राह दे अंदर टिपकन दे इस पसीने नू खून हलाल करन दे सानू तौहीद बयान करन दा नफ्स दा तस्त अपने मन में डूब के पाजा सुरा के जिंदगी अपने मन में डूब के पाजा सुरा के जिंदगी तू मेरा नहीं बनता ना बन अपना तो बन ये क्या जिंदगी है जो अपने लिए जिए इंसान अल्लाह का हक है कि मर जाए आदमी हक ही अल्लाह का ये है अल्लाह का हक ही है कि मर जाए आदमी उसकी खातिर कुल इन सलाती व नुसुकी व महया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन तू मुंह तो मुंह से तो निकाल तेरी जान थोड़ी मांग दे मैंने मुंह तो कह अपना अल्लाह मैं अपनी जान अपनी जिंदगी अपनी नमाज अपनी कुर्बानी अपना जिबा अपनी जिंदगी का एक बाल तेनू देना मुंह नहीं निकलता लोगों का
मुंह से निकल गया तो होली अल्लाह यकून अल नासी अल्लाह हुज्जत बाद रसूल, हुज्जत कायम हो जाएगी अगर मुंह से नहीं। मुंह नहीं कह सकते, मुंह से कहना बहुत मुश्किल है मेरे यार। फिरौन ने दावा किया ना, आना रब्बुकुम लाला, मैं बच्चे देना, मैं बारिश बरसाना, मैं तुहाड़ी जिंदगी अंदर खैर लैके आना। जदों पई और उत्ते औकात दिखाई याद अल्लाह ने उन्हू, ते जुमले वेखो मुतकब्बर से, मुतकब्बर ने उस दिन दिया भी तो कैसे ढोंगी जुमले दिए। आमंतु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनू इसराइल, ना नहीं ले सकता अल्लाह दा मुशरिक, कदी ना नहीं ले सकता अल्लाह दा मुशरिक, अल्लाह दा ना नहीं ले सकता। फिरौन ने जदों इकरार भी किया ना कि हुन मर गया मैं, हूं कहना मैं ईमान लाना ए बनी इसराइल दे रब ते, अल्लाह दा नाम है ना, हूं तू मुशरिक अल्लाह दा नाम नहीं ले सकता, क्योंकि सौदा किया था उनने अल्लाह की तौहीद का सौदा किया था उनने, वो ना नहीं ले सकता। वो चोर है, उनने दुकान बनाई है अपनी, उनने अल्लाह नू वेचिया लोगों, वो ना नहीं ले सकता। गद्दार कदी मालक का ना ले सकता है, जिन्हें पैसे लुटे उन्होंने गद्दार नहीं ले सकता ना, चोर कदी मालक भी नहीं। ऐ तो वफादार होता है जड़ा डंके दी चोड़ ते कहंदा है अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल कय्यूम वहुव अल काहिर फौका इबाद वहुव यमस्तवी अल अर्श व तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क। ऐस आवाज दे नाल नहीं तुहाडा तौहीद निकल सकती, क्योंकि तुसी वेचिया मेरे रब दे हक नूं, तुसी सौदा कीता साडे रब दे हक हक दा, वेच आए तुसी अल्लाह की तौहीद नूं टके टके दे उत्ते जाके वेच आए तुसी। तो जदों मरण का वक्त आया कहिंदा है आमंतु अन्नहु ला इलाहा आमनत बई बनी इसराइल, मैं बनी इसराइल दे रब नूं मनना मनना मनना। ऐ चोर बदारी हैगी है, अल्लाह का ना नहीं लै सकता। इधरों निकलता है अल्लाह का ना, इधरों नहीं निकलता, तो जरबा ला ला के भी नहीं निकलता अल्लाह का ना, ए जरमा ला ला के अल्लाह का ना नहीं निकलता। अल्लाह अल्लाह का ना निकलता है अकीदे दे नाल। एक साबी दे उत्ते मौत आ गई, दुश्मन ने फड़ लिया साबी ने, और गल्लां बातां बंद कर दो अल्लाह दे बंदे हो, बंद कर दो गल्लां बातां जितियां। एक साबी ने फड़ लिया काफरा ने, थोड़ा पीछे कर दो भाजन थोड़ा सा, एक साबी ने फड़ लिया काफरा ने, मौत सर ते मंडला रही है, जान ते बन गई हूं। कहना मैं दो नफल पढ़न दोगे तुसी, मरना तो है ना, उस्मान भी फौत हो गया ना, वो तो सानू रिमाइंडर दे गया ना, वो तो सानू सिखा के चला गया ना कि सोच रहे हो, हैं की सोच के बैठे हो तुसी, मौत नहीं आनी, जाना नहीं है, की डर नहीं, की डर है, की मरण का की डर है। मौत तो एक दुल्हन है, मर्द मोमिन का असल निकाह तो मौत है। उन्नत टेंशन के अंदर समझ घबरा जाता है आदमी, मौत सामने तलवारा के नाल जालम काफर हूँ, रुकू ते सजदे के अंदर कुरान की तलावत शरण जायज नहीं हैगी, लेकिन घबराहट के अंदर उन्होंने उस टाइम तौहीद, प्रेशर के अंदर तौहीद निकलती है, प्रेशर के अंदर शिरक भी निकलेगा तो प्रेशर के अंदर तौहीद भी निकलेगी। ऐ उत्ते जिन्ने तुसी टीवी शोज कर लो अल्लाह दे नां दे, प्रेशर दे उत्ते पता चलता है किन्ना मुवाहिद है, ते प्रेशर दे उत्ते पता चलेगा जिंदगी दे पहाड़ जदों सर दे उत्ते आंदे ना, फिर पता चलता है केड़ा किन्ना अल्लाह वाला है बंदा। ऐ गल्लां बातां कॉन्फ्रेंसा करना बड़िया आसान है, प्रेशर दे वक्त पता चलता है किन्नी तौहीद है, सौदा करता है नहीं करता अल्लाह दा। तो अंदर जड़ी सब तो छुपी हुई एक आयत सी ना, और अंदर वह मुंह जारी हो गई, बेचारे ने उस कयाम के अंदर भी रुकू चे सजदे भी यही गल कह दी।
अम्मन युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दआहु अम्मन युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दआहु व यक्शिफुस सुआ। कौन है जो बेकरारों की दुआओं को सुनता है? कौन है जो बेकरारों की दुआ? गम वाहिद इनू कहते हैं सल्फी ए होंदा मुवाहिद वो यक्ष। कौन है गया? कौन है गया अल्लाह कौन है गया इस कायनात च जड़ी दुआ सुन सकता है? ए हदीस मेरे भरावां नू मेरे दूजे मसलक दे भरावां नू मेरे वह भी साढ़े भरा ने मेरी दावत आ मैं किसी फिरके मसलक की दावत मेरे भरावां नू मेरे इंसानी भाइयों नू गल समझ नहीं आती यह गल समझ नहीं आती कि उन्हें की किया उस साबी। कौन है गया? कौन है गया सुनन वाला अल्लाह? कौन तेरे अलावा सुन सकता सुन? कौन है? देख पूरी दुनिया तेरे बंदे दे खिलाफ आ गई है अल्लाह। कौन है गया तेरे से? असी जंगी जिंदगी गुजारी 16 साल पहले अल्लाह ने हिदायत जुबान दे अंदर कौन हर जुबान समझ सकता? अम मई युजीबुल मुस्तरइज़ा दाहू कौन अल्लाह मेरे प्यो की जुबान मेरे पिंड की जुबान मेरे इलाके की जुबान उन्हें जुबाना के अंदर मुख्तलिफ डायलैक्ट डायलॉग्स से उतार चढ़ाओ ए दिलों की धड़कना कौन सुन सकता है तेरे सिवा? मैं इन्हों सुना सुना के थक गया अल्लाह इन्होंने तो सिवाय रुसवाई दे कुछ नहीं दिता। तू मखलूक दे अगे अपना रोना रो ए तेन एक हद तो ज्यादा नहीं बर्दाश्त कर सकता। तू रब दे अगे अपना रोना रो तू देख किस तरह अल्लाह अल्लाह पसंद करता है अल्लाह नू पसंद ही वो चीख हैगी है वो आह हैगी है जड़ी दर्द दे अंदर। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना वख्ताना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अला लज़ीन। अल्लाह कहता ऐ चाहिदी सी 14 साल औलाद नहीं हुई 14 साल अल्लाह ने पुत्र नहीं दिता 14 साल मैं तो मेरी घरवाली ने बगैर बच्चे होर भी मेरी जिंदगी तो जंगा रही है। मैं कोई इमाम कायद तो नहीं है हाँ जंगी आदमी है जंगे बहुत लड़ी हैं हमने और उस वक्त ये तुम्हारी नाप सर फिका अकीदा ये सब आता नहीं था। कलेजे के अंदर बड़ा देसी किस्म का रॉ किस्म का सादा ईमान से अल्लाह मैं तेनू दे दिता है हरम के अंदर अल्लाह को तो वादा किया मैं अल्लाह दो हाथ ने दो पैर ने एक मूँह है जाहिल आदमी हाँ कोई कम ले ले मेरे को मैं कोई कम आ जा अगर तेरे वेख लै तू जुमले भी अल्लाह ही देता है। रोमांटिक जुमले जेडे इधर उधर जाया करते पे हो ना कुड़ियों के उत्ते रोमांटिक मुहब्बत वाले जुमले रोमांस तो अल्लाह के नाल करता है आदमी अल्लाह तू तो वेख रहा मैं तू तो वेख रहा। एक बंदे ने मैनु नवी नवी मैं दाढ़ी रखी नवी नवी मैं दाढ़ी रखी तो मैं अपने यारों दोस्तों दीन की दावत देन जाता सी एक ने एक दे प्यो ने ना घरों ही कट दिता गालां दे दे बहुत गंदी उन्हें जबान इस्तेमाल की। मैं क्या सी गुमराह सी लोग सानू इन्ना मनते सी असी दीन तो आए ने इन्ह ने साडे कपड़े ही फाड़ दिते इज्जत दे बाहर जाते मैं सिर्फ आसमान नू वेख्या सी मैं कह अल्लाह तू तो बंदे नू अल्फाज नहीं आते ना दिल सुन लैंदा अल्लाह ओ ऊंटनी गुम गई ना उस आदमी की सहरा में है तो अल्फाज आगे सिद्धे हो गए। उलमा जिन्ने भी बैठे ने तुहाडे अगे मैं माजरतन कहवांगा इबारत की गलती तो रब भी माफ़ कर देता तुसीं नहीं करते तो उसी इबारत की गलती माफ नहीं करते सिर्फ एक ऐराब की गलती होगी तो साड़ा कूडा कर दोगे इतने अल्लाह इबारत की गलती माफ कर देता उन्हें कह देता ना अंत अबदी वाना रब ऊंटनी गवाच गई जो वापस आई जज्बात के अंदर अल्फाज निकल गया अल्लाह तू मेरा गुलाम है मैं तेरा बंदा है। फरिश्ते ने कहा मैं लिखा नहीं अल्लाह के बंदे वह जज्बात के अंदर और इबारत खराब हो गई है दिल वेख हो रहा इन्ना अल्लाह ला यंज़ुरु इला सुवरिकुम
वाला किन अल्लाह यंजुर। ऐ कलेजा देखता है अल्लाह बंदे का, कलेजा है जिगर, ऐ तड़क। दुनिया के अंदर अगर किसी चीज का कोई वजन है ना जिसम के अंदर, ऐ बोटी जड़ी हैगी है चांपा के अंदर, ऐ बोटी का वजन है अल्लाह के नजदीक। ऐ सीनों नू खोल के अल्लाह ने पहले जमजम पाया नबी सल्लम के सीने से, ते फिर जदों अपने पास बुलाना सी इंसानी अखां दे नाल, फिर इन्हां दा सीना चाक करके जमजम पाया। दिल दिल यौम ला यनफऊ मालुम वला बनून, तेरा माल ते तेरी औलाद जिद्दे उत्ते तू बड़ा करदा है ना, ऐ कम नहीं आनी। इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम, दिल लैके आ साडे कोल, दिल विखा तेरे दिल दे अंदर की है, दिल के अंदर औकात दिखा किन्नी है, किन्ने सौदे किए ने तू मेरे, ऐ दस तू नबी दी असमत दे इसमत दे किन्ने सौदे किए ने, किन्नी बिदतां करके आया तू अल्लाह दे नबी दे नां दे उत्ते, दिल विखा। दिल दिल देखता अल्लाह बंदे, अल्लाह ने आसमानों फरिश्ता भेजिया और मदद वास्ते, तो साबी नू बचा लिया अल्लाह। तो मैं वो बंदे ने मैं जलील किया, मैं बाहर निकल के ना मेरे अथरू निकले, मैं अल्लाह वेख तू गुमराही के अंदर लोग सानू पीर मनते, असी दाड़ी शाड़ी रख ली है, देख किस तरह मारते पे ने लोग मैनू, इन्नी चौधरियां वाली साड़ी जिंदगी होंदी सी, तेरे आगे सर चुकाया, देख किन्ने सर खलो गए ना साढ़े। आज पूरी दुनिया पूछती है ना शेख हाफिज़ से, अंदर का डर, अंदर का डर, अंदर का डर कैसे निकलता है अंदर। मैं उन्हें कहना तू अल्लाह नु फड़, एक एक दुश्मन नु हराया अल्लाह ने मेरी इस दुनिया के अंदर, एक एक दुश्मन। आज मैं आज भी जिंदा हाँ, तुसी आज भी हार गए हो, ते मरांगा भी तो इंशाअल्लाह ताला फाते हैगा। सुन इस्तदलाल सुन, तू सुन ने सल्फी का इस्तदलाल सुन। अल्लाह कहंदा कामयाबी की डेफिनेशन लोग पूछते ना, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ सक्सेस, चेक सुन मेरे को लौटा कामयाबी। तू काफरा नु कह के एक बहुत बड़ा खड्डा खोदन और अंदर लकड़ियां डालन, बाल दे जला दे उन लकड़ियों को, हमें एक एक करके उसमें डाल के जला दे, असाबे अखदूत की तरह ले ले मेरा माल, मेरी दौलत, मेरी शोहरत सब ले ले, फिर भी फतवा जालिक अल्फौजुल कबीर जो है वो ईमान वालों के साथ होगा। ये दुनिया भी छिन गई तो क्या हुआ, ये ओहदे भी छिन गए तो क्या हुआ, ये बरादरियां छिन गई तो क्या हुआ, ये दोस्तियां छिन गई तो क्या हुआ। तेरा अकीदा अगर तौहीद पर कायम है शहजादे, अल्लाह आसमान तो जुमले देंदा है कैनु जालिक अल्फौजुल कबीर, ए छोटी मोटी काम वड्डी तरीन कामयाबी है कि तू एक ते। कुछ लोग कहते ने ना नहीं लवांगा, फिर तुम कहो गए रिवायती मौलवी बन गया शेख हाफिज़, ना नहीं लवांगा। कहते ने बाज अंबिया हार गए ने माजी के अंदर, बाज अंबिया हार गए ने जड़े हुकूमत नहीं कायम करते। ला हौला वला कुव्वत, उफ है तुम्हारी फिक्र। वो अगर अकेला भी था, वन नबी माहु रजुल व रजुलान, बुखारी दी हदीस सुनो, कलेजे फट जाने चाहिए ने तौहीद वाले दे थे, ते बास नबी ऐसे सी उन्होंने नाल एक बंदे ने उन्होंने आवाज दिती सिर्फ मैं तेन कबूल कर आए, पूरी बस्ती जालमा दी एक अल्लाह का बंदा सी सिर्फ। वन नबी माहु रजुल व रजुलान, किसी कौम के अंदर सिर्फ दो बंद ने कबूल किया। अगला जुमला मर जाए आदमी जुमले नु सुन, वन नबी लई समा हुआ है, सुबह तो शाम पूरी जिंदगी तौहीद बयान करता रहा, एक कौम दे बंदे ने भी जवाब नहीं दिता। जा पा जाए तरह जा चला जाए तरह, मां नफका हो कसीर मिम्मा तकूल, तेरी वड़ियां वड़ियां गल्लां सानू समझ नहीं आंदियां। मां नफका हो कसीर मिम्मा कद कुन्ना फीना मरजूअन कबल हाजा, सोले सोले हमें तुझसे बड़ी उम्मीद थी तू हमारी 10 गाड़ियों को 50 गाड़ियां बनाएगा, सोले हमें बड़ी उम्मीद थी तुम्हारे बाप दादों की सरदारी को और बड़ी सरदारियां देगा,
कद कुन तफीन मरजूअन कबला, तुझसे बड़ी उम्मीद थी साले, ऐ तू की बन गया, की बन गया तू इन्हां दे नाल लग, तू किस मैसेज नू फैला रहा साडे घर इत्थे की करदा, बड़ी उम्मीद थी आतिफ साहब आप यौं खौं वाले अंग्रेज बनेंगे बड़ी उम्मीद थी तुसी ताजर बनोगे कारोबार बनोगे सुन्नत देखी है, बड़ी उम्मीद थी तुसी साडे खानदान का नौ चल, यह की बन गया तू मदरसे दे मौलवियां दे कोल जाके बह गया तू, और अगर दुनियादार होंदा इन्नी खलकत सुनन आंदी मैनू, अल्लाह दा दीन ही हैगा जिहड़े लोग सफर कर करके आए ने इत्थे, ते तू इन्ना इज्जत अल्लाह ही जमीआं नू छड़ के लोकां दे अंदर दुनियादारी दे अंदर इज्जत समझदा तैनू मिल जाएगी, तेरे बरादरी शरीक इहदे अंदर तैनू लगदा तैनू इज्जत मिल जाएगी अल्लाह नू छड़ के, तस्किया नफ्स कौमों का तस्किया नफ्स कराया है अंबिया ने कि अल्लाह से ताल्लुक जोड़, ऐथे ऐथे रूमी सल्तनत है गई, ऐथे मिस्री सल्तनत है गई, ओथे फारस बैठा वड़िया वड़िया सल्तनत, आह वड़े वड़े मकान, वड़िया वड़िया यूनिवर्सिटियां, वड़े वड़े अफलातून ते अरस्तू दे फलसफे, वड़े वड़े सिलसिले विशकार बैठा एक माड़ा जिया मसूम सा अरब, मसूम माड़ा जिया बदुआ दा अरब, अल्लाह ने वड़े वड़े फिलासफरां नूं, वड़े वड़े उस दौर दे मुफक्करीन नूं, वड़े वड़े उस दौर दे बड़े आर्किटेक्ट्स नूं, वड़े वड़े मैनेजमेंट साइंसेस दे एक्सपर्ट्स नूं नबूवत नहीं दित्ती पाजा, नबूवत दित्ती तो सादा देसी साडे वांगा दे पेंडू लोकां नूं, उन्हां दे उत्ते आई ये सादगी दे अंदर नबूवत आई, पिंडां दे अंदर नबूवत उतरी, पूरी दुनिया च गालिब हो गई हो, क्यों उरा पहला उसूल सी अल्लाह, अल्लाह माइनस नहीं हो सकता मेरे मेरे दोस्तों भाइयों बहनों बुजुर्गों, अल्लाह के नॉट बी माइनस फ्रॉम एनीवन, अल्लाह माइनस नहीं हो सकता सी, जहाँ तेरी जिंदगी में अल्लाह की नफी होना शुरू हुई तुझे बलाएँ खा जाएंगी बैठ के, और मेरा एक जुमला ना किला दिलदार सिंह के अंदर बड़ा मशहूर हो गया कि लोग आपसे पूछें ना आप क्या खाते हैं, बोले यार मैं बलाएँ खाता हूँ नाश्ते में भी बलाएँ खाता हूँ और थोड़े मसाले के साथ शाम को बलाएँ खाता हूँ, लेकिन असी खाते बलाव तो हीद का यह टैका होता है कि बंदा कहना असी बला खाने वाली कौम ने, तू की शह मार लाएगा ना तो मार ला, नज़रिया थोड़ी ला सकता तू मेरे सीने दे, साड़ी सास माशाल्लाह रोपड़ी खानदान दी, उन्होंने वह जिन भूत आके तंग करते सी ना वही कहते चलो निकलो इतों तुहाडी बस साफाती सफा बस जराती सजरा पढ़ देख किस तरह इन्हों की चीखा निकल जाएगी जिन भूतों की, तू डरदा पिया तवीज मनके कूडे की करता पिया, तवीज शवीज करके की करता पिया, कड़े कूड़े पहन के की करता पिया तू, अल्लाह दिया बंदे इन्ना कमजोर है एक मुसलमान है, आयतुल कुर्सी पढ़ देख पढ़, आऊज़ बिकलिमात इल्लाह ताम माती मिन शर्री मा खलक पढ़, आऊज़ बिकलिमात इल्लाह ताम माती मिन गज़बिही व इक़ाबिही व मिन शर्री इबादिही व मिन हमज़ाती शयातीन व यहज़ुरून पढ़ पढ़, अल्लाह दे तआवुज़ पढ़, अल्लाह दे जलाल दे इज्जत की कसम खा के पढ़ दे, अरे पापी भी होएगा फिर भी अल्लाह लाज रख लेगा तेरी, ना ते कढ़ अल्लाह दा मुँह, नाम नहीं निकलता उन महफिल में, मान नाम कैसे निकलेगा अल्लाह का, अल्लाह का नाम लेते ही हैरत का दर्स पढ़ना पड़ता है, यार मैं नहीं कर सकता, मैं गुनाह नहीं कर सकता अल्लाह के बंदे हैं, ठीक है मेरे नफ्स के अंदर ख्वाहिशात ने शाह मैं कर नहीं सका, ना करन दा फन जड़ा है ना, ना करन दा फन तौहीद सिखा दी, तौहीद शुरू ही ना करन तो होती है, ला ला नफी जिन सिंह ला ना करन भाई मैं नहीं कर सकता, माजरत चाहना तुसी कटना कट दो मैं काम नहीं कर सकता, ए ना करन दा फन, ये ना करने का फन तौहीद सिखाती है, नबियों ने तस्किया नफ्स किया है उनके सीनों का आके, वो रोते थे उनको मजबूत किया अल्लाह के साथ, अल्लाह तो है ना, ये जुमले बहुत है, वह हुआ माकुम मैनमा कुंतुम, जिथे तू हैगा उथे अल्लाह हैगा तेरे, व नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद,
तेरी शहरक के अंदर खून जाता पे है ना, वो खून तो भी ज्यादा मेरी नुसरत तेरे करीब हैगी। जिंदगी मुश्किल है यारो, मैं भी कहता हूँ जिंदगी मुश्किल है, अल्लाह का कुरान भी कहता है जिंदगी मुश्किल है। इन्ना का का देहो नीला रब्बी का कदन फमुला कि अल्लाह कहना है मैं जानना मेरे यार मेरे दोस्त मैं जानना मैं तेनू यह बे तू मिनहा जमिया के तह थले लैके आया सी, मैं जानना तू किथे है, मैं जानना अल्लाह बिज़िक्र अल्लाह तत्मैन नलकलो तेरे कलेजे के अंदर जी गर्मी हैगी ना मेरे अलावा नहीं ठंडी हो सकती। जा इन्हों मशूकों के दलीस से जाके अपने दिल निछावर कर ले, तेनू सुकून नहीं मिल सकता। जा इन्हों ऐवाना दे अते जा इन ऐवाना के आगे जाके भीख मांग ले, तेनू सुकून नहीं मिल सकता। जा जुमले दे दे इस कौम को, ये तुझे दिल को सुकून नहीं दे सकती। ये औलादें तुझे तेरी इज्जत नहीं दे सकती। ये खामंद एक बीवी की अभी ये दुनिया नहीं दे सकती तुझे। हमने तो बहुत तलाश किया, अमरीका तक गए नहीं मिला। मैं तो छड़ के आ गया उन्होंने, है गया इतने की है गया लोग पागल ने उन्होंने बड़िया बड़िया गड्डिया तो बड़िया बड़िया टोर, मैं तो नहीं रह सकया उ मिले नहीं मैं। यह पिंड देहात की मस्जिदों के अंदर शेख आतफ में सुकून मिले, ऐ कुरान हदीस पढ़ते हुए अल्लाह जदों कहंदा ना वमा खलक तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, ऐ इंसान मैं तेनू बनाया ही नहीं किसी होर मकसद वास्ते कि तू मेरे आगे चुप जा, बस तू सजदे किथे दे दिते ने अल्लाह दे बंदे। अल्लाह जाबर भी नहीं हैगा, बड़ा प्यार करन वाला रब हैगा। मैं भी गुनाह करना, मैं अजय मैं कह अल्लाह तू देख ले थोड़ा जहा कमज़ोर माड़े बंदे हाँ सी खोले कल इंसान हो ज़ईफ। अल्लाह कहने चल ठीक है जा कोई मसला नहीं। अल्लाह माफ़ मखलूक माफ़ नहीं करती इंसान, ए मखलूक माफ़ नहीं। इन्हों के अथरू ना बहा, इन सब के आगे आंसू मत बहा, इनके आगे रख दिल रख मगर मिजाज भी रख। लीडर का एक मिजाज होता है, अल्लाह के आगे यूँ आ जाकर अल्लाह तू देख ले बस, मैं तू मेरी इज्जत रख ली अज जुम्मे के अंदर अल्लाह आंदा शांदा मैं कुछ नहीं, पता नहीं मैं की समझ के सुनन आ गए ने, तू मेरी इज्जत रख ली अल्लाह अज यही मैं कह के आया। अल्लाह इन्नी दूर लोग सुनने उस्मान की फौतगी की वजह नाल मैं जुम्मा अल्लाह तू इज्जत रख ली मेरी बस। मैं सुबह दा इन्हां दे घर सब दे नाल गल्लां छल्लां कर रहा, अंदर मेरा दिल यही कहना अल्लाह तू मेरी इज्जत रख ली बस, वेख ले लोग सुनन आए ने बहुत दूरों, अल्फाज तू ही कट दी अल्लाह मैनू तो आंदा ही कुछ नहीं। यह आज ही अल्लाह कहता है, आज ही तो उत्ते अल्लाह कहता है दोवे मौजा दो इनू मौजा दो ला इलाहा इल्ला अंत सुभानका इन्नी कुंतु। मछली दे पेट में बाबा यूनस लगे है कहन अल्लाह मैं तू पाक है, अल्लाह तू पाक है। अल्लाह कहता कहता रहे कहता रहे कहता रहे, यारियाँ लादा अल्लाह अपने बंद यारियाँ लादा। साडे ससुर सी अब्दुल्ला हुसैन रोपड़ी रहमलाला, उन्होंने तीन दुश्मन थे जिंदगी दे, उन्होंने सानू एक वजीफा दसिया से कहते ने मैं उन्होंने उन्होंने शक्लों अपनी अखा के अंदर ला के ए दुआ पढ़ी सी उन्होंने खिलाफ, अल्लाहुम्मा इन्ना नजलू काफी नहूरिहिम वन आउस ऑफ बिकम शुरू। कहले मैं तिना का हाल वेख लिया अपनी जिंदगी, तुझे गम है हमें पता है तुझे गम है, तुझे दर्द है हमें पता है तुझे दर्द है, कर भय गम है हमें भी पता है उसे भी पता है, गुस्सा है तेरे अंदर हमें भी है उस पे उसको भी गुस्सा है, टूटा हुआ है तू बिखरा हुआ है, गद्दारियां की है ना लोगों ने तेरे साथ, बेवफाइयां की है ना इन्होंने तेरे साथ, मारा ना तुझे, रोने धोने चीखने चिल्लाने से मिला कोई हल, आज तुझे दावत देता हूं मैं उस इंकलाब की, छोड़ इन आस्थानों को हमारे डेरे पे आ, इस डेरे पे आ, सिर्फ दो सजदे दे अल्लाह को, दो सजदे दे अल्लाह को, तेरे सीने पे ठंड का हाथ ना वो रखे मैं अपनी मसरत छोड़ दूंगा। इन्ना मारे लोग मुझे इतना मारा है लोगों ने इस रस्ते के अंदर, और हर आदमी को पड़ी होगी एक रात देख याकूब अलैहिस्सलाम के जुमले क्या थे, इन्नमा अश्कु बस्ती वहुज़्नी इलल्लाह,
अल्लाह बेटा लै गए ने मेरा, मेरा पुत्र लै गए ने मेरे को, मैं अपना काम इन्हों नहीं बयान करांगा, मैं इस लायक नहीं कि मैं अपना काम इन्हों सुना। अल्लाह मैं तेनू अपना काम सुनाना। अल्लाह कहिंदा तू मैनू ही सुनांदा रह, तेरे पुत्र नू बादशाह बनाना हुण साडा काम है। ओ जेल दे अंदर अपनी इज्जत बचाने वास्ते गया, अल्लाह ने उन्हें मिस्र दा बादशाह बना दिता। कुत्ती, कुत्ती जड़ी होंदी है ना, कुत्ता जड़ा होंदा है, नसल ए दस दस बच्चे देंदी है, बकरी बेचारी दो एक बच्चे देंदी है, ओ दस बच्चे देंदी है, बकरी बेचारी एक अद बच्चा देंदी। बकरी रोज अल्लाह के नाँ के उत्ते कटती, रोज अल्लाह के नाँ की छुरी फिरवाती है। दुनिया च कुत्ते ज्यादा नहीं तुहानू लभन गए, बकरी इन्नी कटती है अल्लाह की राह अंदर, मगर कदी जाया नहीं होती। पूरी दुनिया के अंदर बकरे ही बकरे ने माशाल्लाह मुसलमानों के, अल्लाह दे अल्लाह की राह के अंदर कट्टन वाली शह, अल्लाह की राह के अंदर चलन वाली शह कदी जलील नहीं हो सकती। उन्हों दवाम होएगा, दवाम तौहीद फड़ो अल्लाह दे बंदेओ। डर कढ़ना है ना, अकेले कब्रस्ताना के अंदर जाके तुसी डर, तौहीद फड़ो, अल्लाह नू फड़ो, यारी लाओ रे नाल, गिले करया करो रे नाल, बाता करा करो रे नाल, देख ले अल्लाह की हो रहा, तू देख ले की हो रहा। अल्लाह कुरान के अंदर अल्लाह के जवाब सुनिया। आखिरी बात करूँगा फिर मैं, मुझे किसी ने इतना दुख दिया कि एक जमाने में इतना दुख दिया एक ने, उस दिन ना मेरा जब्त टूट गया अंदर से। आज हमारी जिंदगी में कोई अब से पूछे ना, शेख साहब सबसे बड़ी तोप क्या आपके, हमारा जर्फ, हमें आप अपनी हमें जर्फ से मार सकते हैं आपसे, मैं हारने के लिए पहले ही तैयार हूँ, क्या हराएंगे आप मुझे, ये आपके तीर आपकी ये टोरें शोरें नहीं गिरा सकती। शेख साहब सब देखा है हमने इस दुनिया में, कितनी सरदारी है, कितनी माल दौलत है, हमें नहीं गिरा सकते आप। इंशाल्लाह दे दिया हमने उसको अपना, की गल कर रहा सी मैं, आखिरी नुक्ता भूल गया मैं इत्थे। वेखो इन्ना लीला इन्ना गुनाह बद गए ना, शैतान भी तो लग गया था ना, हल्का शैतान उफी उमनियत ही हो रहा है ना, मेरी जुबान नु बुला दी, की गल की सी मैं, नहीं जरफ तो पहले मैं किया सी कुछ, बहुत दुख दिया लोगों ने। एक दिन इस तरह मारिया एक जालम ने, मैं गड्डी कढ़ी गुस्से दे अंदर कराची दे अंदर, मैं गड्डी नठाना शुरू हो गया रात में एक बजे, बहुत गुस्सा सी मेरे अंदर उसको, जवान सी मैं, हूँ तो मैं बुढ़ा हो गया। तो मैं गाड़ी के अंदर सीढ़ी होंदी सी, मैं वो सीढ़ी डुबाई, गाड़ी मैं चला रहा हूँ, बहुत गुस्से में तो ऐ मोमिन की जड़ी शराफत होंदी है ना, यार दिमाग घूम जाता है उसका कभी, है वो कुरान चलना शुरू हो गया उसके अंदर, बहुत गुस्सा सी मैंने उस दिन, बहुत गुस्सा सी। वो पुराना वाला ना आतफ बट जो था ना, वो निकलने की बड़ी कोशिश कर रहा था मौलवी के अंदरों, मेरा पुराना वाला जाहिल आतफ बट कह रहा सी मैं दसना तेनू हूँ, मैं दसना तेनू असी की शह, वो आज भी इनके सारे ते मखलूक दे नाल मुहब्बत ते अल्लाह दे नाल था, वो मेरा उस दिन ना हिला दिता उस आदमी ने, इन्नी ज्यादती की थी उन्हें मेरे, मेरे अंदर गिला सी उस दिन और अल्लाह दे नाल ही गिला सी मेरा। मैं गड्डी दे अंदर वो सीढ़ी लाई, गड्डी चला रहा मैं दबा के तेज, पहला जुमला आया कुरान का, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, फवरब्बिका लनसअलन्नहुम अजमईन अम्मा कानू यअमलून, मैं जरूर इनको जमा करके सवाल करूंगा जो ये हरकतें करते। गल तो नबी दे नाल हो रही है, सानू पता है की हो रहा है मेरे नाल, फवरब्बिका तेरे रब की कसम है, लनसअलन्नहुम अजमईन, मैं पूछांगा इन्हां नू, मैं फिर भी 10% ठंडा होया, गुस्सा नहीं कर रहा ठंडा होया, मैं क्या मजा नहीं आया, लेकिन मैं तवज्जो मेरी आ गई उस जुमले तो। अगे अल्लाह कहंदा है फसदा बेमा तोमर वारिज़निल मुशरिकीन, मुंह फेर ले इन बदबख्तों को, मुंह फेर ले अपना,
तो करता रह जड़ा मैं तेनू कम दिता। मैं हूँ भी क्या ठीक है 20-25% मैं क्या ठीक है, दिल मेरा ठंडा हो रहा है लेकिन गुस्सा ठंडा। अगली आए तो अल्लाह कहता वो मेरा दिल उस दिन मैं क्या वाला कद ना लमो अन्ना का जुजी को सतर। मैं जानना तेरे सीने के अंदर बहुत सख्त दर्द हो रहा है, मैं दिल बैठ गया उस वलकत ना लमू अन्ना का युजी को सतर। अल्लाह जानता है तेरे सीने में क्या दर्द हो रहा है, अल्लाह इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ी, मैं काफ़ी हो जाऊंगा इन मजाक उड़ाने वालों के। ए मेरे नबी, जुमले तो नबी को दिए हैं अल्लाह ने, 30-30 किलो की ओजड़ी रख दी इन्होंने उस मासूम के ऊपर। आए जालमो, 30-30 किलो की ओजड़ियाँ रख दी इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे की आल। कराए के गुंडे हायर करके इन्होंने ताइफ में पत्थर मरवाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ी, तो परेशान ना हो मेरे हबीब, पूरी आसमान दी फौजा तेरे नाल ले गया, घबरा नहीं तू, घबरा नहीं तू। इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ी, अगे किसी में आयत ही भूल गया। इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ी वाबुद रब्बा का हाके फसब्बे बिहम्दि रब्बिका वकुम मिनस साजिदीन। तस्बीह बयान करता रहे बस, अल्लाह दी तस्बीह बयान करता रहे, ते सजदियां दे तसलसल नू, ताअब्बुद दे सिलसिले नू, तजल्लुल के सिलसिले को जारी और सारी रख। वाबुद रब्बा का हत्ता यातियकल यकीन, ये सिलसिला है मोहब्बत मुझसे कायम रख, मौत तक ये कभी ख़त्म नहीं हो सकता। ए मेरा दिल ठंडा हो गया, मैं कह अल्लाह मैनू माफ़ कर दी। अभी इंसान गुस्सा आ गया, यूनस अलैहिस्सलाम भी गुस्सा आ गया, कौन मैं वापस गड्डी लेके जाना, अल्लाह कम करता रहूँगा तेरी नौकरी करता रहूँगा, अल्लाह गलती हो गई माफ़ी दे दे। फिर अल्लाह कहता है वमा कदरुल्लाह हक्का कदर, तू मेरी कदर नहीं की थी मेरे बंदे, तू मेरी कदर सौदा कर देता तू मेरा लोगों के नाल। इसी पर हम समाप्त करते हैं कि हजारों करोड़ों लाखों अरबों गुनाहों के साथ एक पत्ता तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह का खालिस हुआ ना, बेड़ा पार है आपका। जज़ाकुमुल्लाह खैर वास्तिया।